फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं राज, आप देख रहे हैं हाईवे नाइट। दोस्तों, आज की कहानी है एक ट्रक ड्राइवर संकेत की। संकेत जी एक फर्नीचर कंपनी में काम करते थे, फर्नीचर बनाने वाली कंपनी में ट्रक चलाने के काम करते थे। और उस दिन भी कुछ फर्नीचर लोड करके और रेवाड़ी हाईवे पर चल रहे थे। उनको वो फर्नीचर एक गांव में डिलीवर करना था, जिनके घर में बिटिया की शादी थी और वो फर्नीचर दहेज का था। तो चलते हैं दोस्तों संकेत जी की कहानी में। लेकिन दोस्तों, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर मेरे चैनल पर आप नए जुड़े हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करके और पुश कर दीजिए, ताकि हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे, आप मेरी कोई वीडियो मिस ना कर पाएँ। मैं जब शहर की गोदाम से माल लोड करवा रहा था फर्नीचर जाने के लिए उस गांव में, तो मुझे ही लग रहा था कि आज बहुत लेट हो चुका है। मैं अपने सुपरवाइज़र को बोल रहा था कि सर आज रहने देते हैं, काफ़ी लेट हो चुका है कि 9:30 तो यहीं बज चुका है और मैं जब पहुंचूंगा तो 11 बजे के आसपास पहुंचूंगा। तो इससे बेहतर है कि कल सुबह सुबह ही डिलीवर किया जाए। लेकिन सुपरवाइज़र ने मेरी बात को टाल दिया, बोला नहीं साहब का ऑर्डर है, लेके जाना पड़ेगा और सिर्फ वहाँ ले जा कर के और माल तो वो लोग उतार लेंगे जिनके घर ये पहुंचना है माल। मैं बहुत बार उनसे कोशिश की कि आज ना आ जाए, लेकिन सुपरवाइज़र ने मना कर दिया कि नहीं भाई, जाना है तो जाना है। और मैं अकेला ही ट्रक लेकर के निकल पड़ा था, क्योंकि हमको कोई असिस्टेंट नहीं मिला था उस दिन। मैं उस जगह पर पहुंच गया था जहां से हमें गांव के अंदर जाना था। वो मोड़ आ चुका था। अब मैं मोड़ पर जब मुड़ा तो टाइम करीब 11 बज रहा होगा। अब मैं जब रोड का हालत देखा तो मुझे मुश्किल लगा इतना फर्नीचर लोड करके और उस रोड पर जाना है कि रोड तो बिल्कुल ख़राब दिख रहा था शुरू में ही। और हमारे मैनेजर ने, सुपरवाइज़र ने बोला था कि भाई फर्नीचर को तोड़ फोड़ नहीं होना चाहिए, लेकिन उस रोड पर तो गड्ढा था और गड्ढे में पहिया गिरता तो झोल मारता ट्रक का और हो सकता है कि टूट जाए। अब हमारा असिस्टेंट होता तो हम आराम से लेके जा सकते थे, बीच बचाव करके देख करके, लेकिन मैं अकेला था। मेरी हिम्मत जवाब दे गई थी कि नहीं, मैं नहीं जाऊंगा। अगर कोई टूट फूट हुई उसमें तो सुपरवाइज़र मेरे को डांटेगा, मेरा पैसा काटेगा सैलरी का। और मैं ट्रक खड़ा करके और नीचे उतर गया। मैं आसमान में देखा तो बादल जम रहे थे और दूर बिजली चमक रही थी। लग रहा था कि थोड़ी देर में बरसात भी आ जाएगी। और मैं डर गया कि फर्नीचर ढका हुआ तो था, लेकिन कोई पता नहीं कि आंधी तूफान आए तो नुकसान पहुंच जाए। और मैं इस तरह से डरा हुआ था और मैं सोच रहा था कि क्या करूं। अब मैं इस रोड पर निकलूं तो कैसे निकलूं। ये आगे खड्डा था और खड्डा में पहिया तो ज़रूर पड़ना था। मैं इसी विचार में मग्न था और तभी एक लड़का रोड के साइड से आता हुआ दिखा हमारी ट्रक की ओर। मैं उसको देखता रहा, चलो इसी से पूछ लेते हैं कि कितनी दूर तक ये रोड ख़राब है, हमारा ट्रक पहुंच जाएगा कि नहीं पहुंचेगा। और लड़का जब पास में आया तो मैं देखा लड़का थोड़ा सांवला रंग का था और हाइट भी लंबी थी उसकी। 25-26 साल का देखने में लग रहा था। मैंने बोला भाई ज़रा सुनना, तो मेरी तरफ चौंक करके देखा वो। मैंने बोला भाई आपसे ही पूछ रहा हूँ, ज़रा मेरे पास में आइए आप। वो
आ गया मेरे पास में गजब की फुर्ती से। इतनी स्पीड तो मैंने किसी को देखी नहीं थी जितनी जल्दी वो मेरे पास में आया था। और बोला, हाँ बोलो जी। नहीं कि भाई मेरे को इस गांव में जाना है, इसी रोड पर। ये सड़क तो बहुत टूटी फूटी दिखाई पड़ रही है, यहीं पर गड्ढा दिख रहा है, ट्रक मेरा आगे चला जाएगा सही सलामत? बोला, हाँ ये रास्ता बस यहीं तक ख़राब है, और आगे निकलोगे तो सड़क बढ़िया है। हम तो रोज़ इसी सड़क पर घूमते हैं, हमें पता है। मैं सोचा कि चलो अच्छी बात है। नहीं भाई आप कहाँ जा रहे हो? बोला, मैं इसी सड़क पर जा रहा हूँ आगे तक। नहीं ठीक है, आप मेरे साथ में बैठ जाओ, मैं आपको लेके चलता हूँ। वो मैं जैसे ही बोला कि मैं लेके चलता हूँ, वो एकदम खुश सा हो गया था, चेहरे पर खुशी जाहिर हो रही थी उसकी, और वो अंदर बैठ गया। और मैं भी आकर बैठ करके ट्रक स्टार्ट करके चल दिया था। वो गड्ढा में तो पहिया गिरा, लेकिन मैं आराम से निकाल लिया था। टूट फूट तो शायद नहीं हुई होगी, और मैं आगे चलने लगा। वो आगे में सही में रोड ठीक ही ठाक था, जितना आगे ख़राब था शुरुआत में, और आगे तो बिल्कुल सही लग रहा था। और मैं चलता जा रहा था। जब मैं थोड़ी दूर आगे पहुंचा तो मैं देखा कि एक बड़ा सा गड्ढा बीच रोड पर बना हुआ है। मैं देख करके एकदम चौंक गया। इतना बड़ा गड्ढा, हमारा ट्रक तो पार ही नहीं हो पाएगी। मैं बोला, भाई तुमने तो बोला था कि रोड पर आगे बिल्कुल ठीक ठाक है, ये तो देखो इतना बड़ा गड्ढा है, कैसे पार करेंगे इसको? वो मेरी तरफ देख करके और हंसने लगा, और हंसते हंसते ही उसका चेहरा और जैसे इंसान का था और वो बदलने लगा था। उसकी आवाज़ भी एकदम भारी सा होने लगा था। मैं इस कुछ सेकंडों में सब हुआ कि मैं संभल भी नहीं पाया था। और वो एक शैतान की तरह लग रहा था। उसकी आवाज़ भी हंसी की और उसका चेहरा भी एकदम ऐसे लग रहा था जैसे कोई राक्षस हो, एकदम भयानक चेहरा। मेरी तो सिट्टी पिट्टी गुम हो चुकी थी, और मैं लगा कि बस हार्ट अटैक आ जाएगा मेरा सब देख करके। कुछ ही सेकंडों के अंदर में ये सब हुआ था, और मेरे को कुछ समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूं। बस इतना ही समझ में आया कि इस ट्रक से उतर कर भागो। और मैं जल्दी से गेट खोला और कूद गया था ट्रक से। ट्रक तो हमारी बंद मैंने कर रखा था, लेकिन चाबी उसी में लगी हुई थी। अब मेरी चारों ओर ऐसे लग रहा था कि कई औरतें मिल कर के रोना शुरू कर दिया हो, और वो भी तेज तेज आवाज़। ट्रक के पीछे से भी, हमारे आगे से भी, हर तरफ से रोने की आवाज़ शुरू हो गई थी, और कानों में मुझे बहुत तेज लग रही थी। मैं दौड़ता हुआ भागता जा रहा था। उसी वक्त मुझे सामने से कोई लाइट चमकी, जिससे कोई गाड़ी आ रही हो, और मैं और तेज़ी से आगे की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया था। और पीछे से रोने की आवाज़ें, हंसने की आवाज़ें एकदम तेज़ तेज़ मेरे कानों में चुभ रही थी। मैं अपने मन में भगवान का नाम लेता हुआ और दौड़ता जा रहा था। अब तो ऐसे लग रहा था कि कहीं दौड़ते दौड़ते ही मेरे प्राण ना निकल जाए। मेरा एकदम सांस लेना मुश्किल हो गया था, एक डर से और एक दौड़ने की वजह से। मैं काफ़ी दौड़ चुका था, और वही हुआ, मुझे नज़र जो आ रही थी लाइट, वो एक ट्रैक्टर की थी, और ट्रैक्टर के ट्रॉली में कम से कम 15 से 20 लोग बैठे हुए नज़र आ रहे थे। मैं बीच रोड पर हाथ देकर खड़ा हो गया, और ट्रैक्टर जब मेरे पास में आया तो मैं नीचे ज़मीन पर गिर चुका था। फिर मुझे होश नहीं था। जब मुझे होश आया तो मैं वही ट्रैक्टर के पास में ही था, और वो लोग पानी छिड़क करके मेरे को होश में लाए थे, और बोल रहे थे, भाई क्या हुआ तुम्हारे साथ में, क्या बात हुई, कैसे तुम भाग के आ रहे थे? मैं
देखा कि ये सब इंसान ही हैं, कोई भूत प्रेत नहीं है। और फिर मैं थोड़ी देर नॉर्मल होने के बाद में सब कहानी उनको बताया कि भाई ऐसे ऐसे मेरे साथ में हुआ है, अब मेरा ट्रक आगे खड़ी है। बोले बैठो। उनमें से एक ने बोला, जो पहलवान सा लग रहा था, चलो मेरे साथ बैठो, हम देखते हैं कौन सा भूत है हमारे इस रोड पर। और मैं ट्रैक्टर में बैठ गया और थोड़ी देरी में हम वहाँ पहुँच गए थे। और वो जो गड्ढा हमें कहीं नज़र नहीं आया रोड पर, जो मैंने देखा था, वो तो गड्ढा नाम का कोई चीज़ ही नहीं थी। रोड तो ठीक ठाक था। मैं समझ गया कि सारे उसी जो लड़का हमारे साथ में ट्रक में बैठा था, सब उसी का खेल था। शायद वो कोई छलावा था और वो हमारे साथ में कोई माया जाल रच रहा था, मुझे मारने के लिए या सजा देने के लिए। मैं जब ट्रक के पास पहुंचा तो वहाँ कोई भूत प्रेत, कोई रोना पीटने की आवाज़ नहीं, शांति शांति थी। वो ट्रॉली वाले जो लोग थे सारे, वो भी नीचे उतर गए थे और इधर उधर देखना शुरू कर दिया था, लेकिन कोई था ही नहीं वहाँ पर, कोई ढूंढने से भी नहीं मिला। बोला भाई आप अपना ट्रक ले जाओ, कहीं कोई रास्ता ख़राब नहीं है। वो शायद बिल्कुल सही बोल रहे थे, गांव के लोग थे, उधर से ही आ रहे थे, वो मुझसे क्यों झूठ बोलेंगे। और मैंने भगवान का नाम लेता हुआ और ट्रक में बैठ गया था। और वो बेचारे सारे लोग मेरा इंतज़ार कर रहे थे कि मैं कब निकलूं। अब मैं उस जगह से मैं जब आगे निकल गया, काफ़ी दूर तक मैं देख रहा था मुड़ मुड़ करके, तो ट्रॉली ट्रैक्टर की वहीं खड़ी थी। अब मैं एक मोड़ पर आ चुका था, अब वो लोग दिखना बंद हो गए थे। तब मैं आगे बढ़ता हुआ उस गांव में पहुंच गया था। और भगवान की कृपा थी कि अगर वो ट्रैक्टर वाले ने मुझे नहीं मिलते तो मेरा पता नहीं क्या हाल होता। गांव में सही सलामत मैं पहुंच गया था और घर वाले मिल गए थे, शायद मेरा ही इंतज़ार कर रहे थे। और मैं बताया जी ऐसे ऐसे मेरे साथ में ये सब घटना हुई है। वो मेरी घटना सुन कर के भी वो डर गए थे। बोले भाई तुम्हारे साथ में ऐसा हुआ? नहीं जी मेरे साथ में ऐसा ही हुआ है, और पता नहीं कौन था, और मैं तो उससे सिर्फ हेल्प मांगी थी। तो एक बुज़ुर्ग थे, बोले बेटा रात में अकेले इंसान से कभी भी हेल्प मत मांगा करो। वो मुझे शिक्षा देने लगे थे। नहीं कि ठीक है चाचा जी, आगे से मैं इस चीज़ को ध्यान रखूँगा। लेकिन मैं सोच रहा था कि आज अगर वो ट्रैक्टर वाले नहीं मेरे को मिलते तो मेरा क्या हाल होता। तो दोस्तों ये थी संकेत जी की कहानी। अगर आपके पास में भी अपनी कोई स्टोरी है इस तरह की, ऐसी कोई घटना है, तो मुझे व्हाट्सएप नंबर पर या मेरे इंस्टाग्राम पर आप शेयर कीजिएगा। हम आपकी कहानी को ज़रूर बनाएंगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और फिर हम कल मिलते हैं एक नई स्टोरी के साथ में। नमस्कार।